हेलो गाइस, आपको दिखाते हैं शाम का मौसम। कितना प्यारा सूरज डूब रहा है अभी। देखो गाइस, शहर में तो ऐसा मौसम देखने को नहीं मिलता होगा। देखो, ये प्याज है, ये रिचका है गायों के लिए। ये देखो गाइस, ये देखो मौसम इधर का। ऐसा शहरों में तो दिखता ही नहीं होगा हरियाली।